अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं हकीम मोहम्मद साजिद फ़ारूकी। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। आज की हमारी वीडियो बहुत ही मुफीद साबित होगी आपके लिए। एक बहुत आम पाई जाने वाली शिकायत के इलाज पे हम बात करेंगे कि उठते बैठते वक्त जोड़ों से कड़ाकों की आवाज़ें आती हैं। ख़ास तौर पर घुटनों के साथ ये प्रॉब्लम होता है कि नमाज की मिसाल ले लीजिए, सजदे में जाते वक्त जिस तरह हड्डी क्रैक होती है इस तरह का साउंड आवाज़ पैदा होती है। तो ये प्रॉब्लम क्यों होता है और इसका क्या बेहतरीन इलाज है, इंशाल्लाह इसी पे हम थोड़ी सी बात करेंगे। तो सबसे पहले ये समझ लीजिए, हमारे जिस्म के अंदर जहाँ जहाँ भी जोड़ हैं वहाँ पर एक फ्लूइड पाया जाता है जिसे कहते हैं साइनोवियल फ्लूइड। इसका काम ये होता है कि हरकत करते वक्त जोड़ आपस में रब ना हो, उनकी रगड़ ना पैदा हो, हड्डी को कोई किसी तरह की खराश ना पहुँचे। यानी साइनोवियल फ्लूइड बॉडी के अंदर लोशन का काम करता है, हड्डियों को रगड़ से बचाता है और हम आसानी से हरकत कर पाते हैं, उठ बैठ सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पे जा सकते हैं। अब होता क्या है कि इस फ्लूइड के अंदर गाढ़ापन पैदा हो जाता है या इसमें बहुत ज़्यादा कमी आ जाती है या मसल्स में सख्ती पैदा होने की वजह से बॉडी में खुश्की की ज़्यादती के बायस इन जोड़ों के मुकामात पे जहाँ वो फ्लूइड होता है छोटे छोटे बबल्स बनना शुरू हो जाते हैं। फिर इंसान जब हरकत करता है, उठता बैठता है, वो बबल्स टूटते हैं और क्रैकिंग साउंड पैदा होता है जिसे कड़ाके की आवाज़ आप समझ लीजिए। पहली बात जो आपने समझनी है वो ये कि अगर सिर्फ आवाज़ें पैदा होती हैं उठते बैठते वक्त, चलते फिरते वक्त, तो आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये नॉर्मल है, इसका आसानी से इंशाल्लाह हल हो जाएगा। लेकिन अगर आवाज़ों के साथ दर्द भी पैदा होता है तो फिर आपको बाकायदा तौर पर किसी मुआलिज से कंसल्ट करने की ज़रूरत है, चेकअप करवा कर बाकायदा अपना इलाज मुआलजा करवाने की ज़रूरत है। लेकिन मोस्टली तकरीबन 80-90% सिर्फ साउंड होता है, आवाज़ें होती हैं और उनके साथ कोई भी दर्द नहीं होता। इसके ख़ात्मे के लिए या इसके इलाज के लिए आपने क्या करना है, उठें और चलें। मोशन इज़ लोशन, ये मकूला याद कर लीजिए कि हरकत करना हमारे जिस्म के लिए लोशन का काम करता है। जब हम चलते फिरते हैं, मूव करते हैं, तो हमारी बॉडी के अंदर फ्लूइड्स पैदा होते हैं, क्योंकि हरकत करने से बदन के अंदर हरारत पैदा होती है और जब बदन में हरारत पैदा होती है, हरारत से एनर्जी पैदा होती है। हरारत के साथ फिर जिस्म के अंदर जो सयाल होता है उसका बहाव बेहतर होता है, वो प्रॉपर अच्छे तरीके से फ़्लो करता है और हमारे कई एक अवारजात, कई एक मसाइल ख़त्म हो जाते हैं। आपने देखा होगा जब सोते हैं हम, सुबह को बेदार होते हैं तो उतनी सहूलत से, आसानी से हम मूव नहीं कर पाते। जिस्म थोड़ा सा मतलब थका थका सा महसूस होता है और जॉइंट्स को मूव करते हुए हमें कुछ दिक्कत का सामना करना पड़ता है। लेकिन जब हम चलते फिरते हैं, अपने रूटीन वर्क में आते हैं, तो सारे मामला ठीक हो जाते हैं, क्योंकि बॉडी के अंदर लोशन पैदा होना शुरू हो जाता है और जो लोशन होता है, जो सयाल रतूबत होती है, उसका बहाव बेहतर हो जाता है। ये आपने पहला काम करना है। ज़्यादातर जो आवाज़ें पैदा होती हैं जोड़ों से, जो कड़ाकों की आवाज़ें आती हैं, उसके पीछे वजह यही होती है, नाकिस ग़िज़ाओं के साथ साथ ज़्यादा बैठे रहने की आदत। तो पहला काम ये करना है आपने। दूसरे नंबर पे आते हैं नुस्खा की तरफ। आपको चाहिए 30 ग्राम सफ़ेद मूसली और 30 ग्राम गोंद कतीरा। इन दोनों चीज़ों को पिसवा कर आपने इनका पाउडर बना लेना है और 500 मिलीग्राम के कैप्सूल फिल कर लेने हैं। ये 2 कैप्सूल आप खाएंगे सुबह को खाने से पहले 1 कप दूध के साथ। 1 कप दूध के अंदर थोड़ा सा शहद मिला लीजिए हस्बे ज़ायका, थोड़ा सा उसमें आप ऑलिव ऑयल शामिल कर लेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल, जैतून का तेल जो खाने के लिए होता है, थोड़ा सा वो शामिल कर लीजिए और इस दूध के साथ आपको 2 कैप्सूल खा लेने हैं। इंशाल्लाह चंद दिन के इस्तेमाल के साथ, कोई 15-20 दिन आप ये लगातार इस्तेमाल करें, 1 महीना भी कर लें तो ज़्यादा अच्छी बात है। ये आप लगातार इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तो जोड़ों से आवाज़ें आना बंद हो जाएंगी, जिस्म की कैल्शियम वगैरह की कमी भी किसी हद तक इससे पूरी होगी। जिन ख़वातीन को सैलानुर रहम की वजह से यानी लेकोरिया की वजह से बहुत वीकनेस है, बहुत कमज़ोरी है, वो कमज़ोरी भी इंशाल्लाह इससे दूर होगी। बदन को क़ुव्वत मिलेगी, मसल्स को क़ुव्वत मिलेगी, बॉडी के अंदर मुनासिब फ्लूइड पैदा करेगा जिसकी बॉडी को ज़रूरत है, खुश्की का इससे ख़ात्मा हो जाएगा और नॉर्मल लेवल के जॉइंट्स पेन में, जोड़ों के दर्दों में भी ये मुफीद साबित होगा।
उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। दोस्त अहबाब के साथ भी शेयर कीजिए, ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है और इसका सलूशन जो मैंने आपके सामने रखा है इंशाल्लाह इंतहाई आसान है और यकीनी तौर पे फ़ायदा पहुँचाएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर अगर आपने हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।